हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है राजेश और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल टेक व्लॉग मंत्रा मेरे साथ। कई बार दोस्तों आपको भी ईयरफोन जब आप यूज़ करते होंगे तो एक साइड में आपको हमेशा लो साउंड फील होती होगी। और कई बार ऐसा भी होता होगा कि मान लीजिए आपका एक साइड का ईयरफोन जो है वो ख़राब हो जाए और जो लो साइड जिसके अंदर जो लो साउंड आ रही थी वो साइड आपके पास बच जाए तो वो पूरा का पूरा ईयरफोन आपके लिए बेकार हो जाता है। तो आपको मैं ये चीज़ फिक्स करना बताऊंगा कि ये चीज़ आप कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं और आपकी जो ईयरफोन की साउंड है वो कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और कोई भी लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन के लिए ज़रूर दबा लेना है ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं आरंभ। तो यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों आपको जाना है आपके फ़ोन सेटिंग के अंदर। यहाँ पे आपको करना है क्लिक और इसके बाद आपको जाना है आपके एक्सेसिबिलिटी का एक ऑप्शन होता है, हर एक स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने को मिलता है। इस तरीके का एक्सेसिबिलिटी का ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इसके ऊपर आपको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑडियो का ऑप्शन मिलता है। नॉर्मली बहुत सारे स्मार्टफोन के अंदर यहीं पे बाहर भी मिल जाता है और नहीं मिलता तो आप एडवांस सेटिंग के अंदर भी जाके देख सकते हैं। यहाँ पे भी आपको जो है ऑडियो से रिलेटेड ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। या फिर अगर वहाँ पे भी नहीं मिलता तो आपको यहाँ पे देखिए हियरिंग एनहेंसमेंट का ये ऑप्शन मिलता है या फिर ऑडियो से रिलेटेड कोई भी ऑप्शन अगर आप यहाँ पे चूज़ करके देखेंगे तो उसके अंदर आपको एक ऑप्शन मिलता है दोस्तों मोनो ऑडियो का। कई बार क्या होता है दोस्तों, ये मोनो ऑडियो ऑफ रहता है हमारा, तो इसकी वजह से क्या होता है कि फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिकली साउंड को थोड़ा सा अपने हिसाब से एडजस्ट कर देता है, जिसकी वजह से एक ईयरफोन के अंदर आपको लो साउंड फील होती है और एक के अंदर फुल होती है। तो इसको चेंज करने के लिए आपको क्या करना है, आपको ये मोनो ऑडियो का जो ऑप्शन है इसको दोस्तों इनेबल कर देना है और बैक आ जाना है और अपने आप ही ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी और आपके जो लो साउंड आपको फील होती है वो शायद इंक्रीज हो जाएगी। आप एक बार ये चीज़ चेक करके ज़रूर देखिएगा। ये परमानेंट सॉल्यूशन तो नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि यही चीज़ की प्रॉब्लम आपके भी ईयरफोन के अंदर हो, कुछ और भी हो सकता है, कोई हार्डवेयर इशू भी हो सकता है। लेकिन ये चीज़ आप ज़रूर एक बार ट्राई करके देख लीजिएगा। ये 100% सॉल्यूशन मैं नहीं बता रहा हूँ, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स के अंदर ये चीज़ आपको काम ज़रूर आएगी। तो इसके लिए मैंने ये ऑप्शन आपको बताया है। तो एक बार कोई भी चीज़ आप चेक करने से पहले इसको भी ज़रूर एक बार चेक कर लीजिए और हो सकता है कि आपका जो काम है वो बन जाए और आपके ईयरफोन के अंदर साउंड जो है वो सही से आने लग जाए। तो बस दोस्तों इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही रखते हैं। तो कैसा लगा दोस्तों ये वीडियो? अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना है। अगर कोई भी चीज़ नहीं समझ में आई तो आप मेरे को कमेंट में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पे जाके इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए या फेसबुक पेज को लाइक करके फॉलो करिए। वहां पे आप मेरे को मैसेज छोड़िए, मैं रिप्लाई जरूर दूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक बने रहिए टेक व्लॉग मंत्रा के साथ। जय हिंद, जय भारत।